हम लोग आज खेलेंगे एंड खाएंगे भी उसके साथ। चलो स्टार्ट करते हैं। हम लोग खेलेंगे पट ब्लॉक। ओके, ये अपना ये बना लिया। ओके, इसके साथ ये लगा लिया। हाँ, फिर अपना ये था ये एंड ये एंड इसको लोग अच्छे से लगा देते हैं। आप देख सकते हैं। इसको हम लोगों हटा दिया तो फिर ये हटा कर ये कर दिया। ये तो फिर भी ये चलेगा क्योंकि ये इसमें गाड़ी है। आपको दिखाते हैं। ये एक कार है वन। तो अब हम लोग क्या बनाएं? आप क्या कर रहे हैं पर गाइस? आइडिया रेल बनाए गाड़ी ट्रेन बनाते। ओके, इससे ज्यादा पीछे लोड पड़ता है तो हम लोग आगे भी थोड़ा कर देते हैं। साथ साथ एंड ये और इसके बाद एंड पीछे को देख लो। लोड हो रहा, लोड हो रहा। ऊपर हिल रहा है गाइस, अभी हल रहा है। इस पे अगर और वजन हो गया ना तो देखना आप काटने गिरेगा। इस पे अगर उठाने लगेगा और टूटेगा। साथ साथ खाना भी था तो उसका मैं ये दूंगी वन ये ये हम लोगों को करना था। खाते नहीं काफी मस्त है। पत्ता बनाए चलाते। ओके, नाइस ट्रक। इस पे कुछ वजन रख लेते हैं एंड वन बस और है। पीपी स्कूल बस। इस पे क्या ला दे? इस पे कुछ नहीं है, इसको रख देते हैं। ये मैंने टूल लिए। कितना बचाइए? वन। अगर आपने आंसर दिया था वन तो लाइक जरूर करना। साथ गाइस आगे इतना वजन रख देंगे, इतना वजन कि गाड़ी नहीं सह पाएगी। ओके, बहुत वजन रखते हैं हम लोग। रख देते हैं, देखते हैं आगे क्या होता है अगर वजन रख दें। इसके साथ ये भी एंड ये भी आप देख सकते हैं कितना बड़ा हो गया सिर्फ आपके लिए। एंड क्या रखें अब? ये ओ भाई गिर जाना। ये देखो
ये दिख रहा होगा ऑरेंज। गाइस देखना दिया ये सब है। इसको इसने क्या किया, ऐसे गया इसने वो डाल लिया, देखना गाइस, देखो डाल लिया गाइस, उठा लिया। एक लो पिंक वाला इसके नीचे लग गया, देखिए गाइस ये लग गया। तो इसके साथ एक और लगा देते हैं, तो देखना क्या होता है। बहुत बुरा होगा, टूटेगी, टूटना क्या डर लग रहा है भाई। आपको मजा आ रही होगी ना। ये देखिए गाइस आप देख सकते हैं कितनी बड़ी हो गई। इसके साथ टायर लगा देते हैं, टूट ना जाए, टूटेगी जरूर, शायद टूटे। गाइस पूरी टेढ़ी हो गई, आगे पीछे से दो लग गए इसलिए वो ऐसी हो गई, थोड़ा ऊपर एंड आगे और भाई गिरेगी, बच गई। अब गाइस हम लोग इसके ऊपर ये लगाते हैं, देखते हैं क्या होता है। गाइस कितना ऊपर हो गया, रुकना। गाइस बहुत डर लग रहा है, गिर जाएगा। गाइस बहुत जाता है, देखो आगे से होता है फिर पीछे हो जाता है ना, मस्त। अब इसको जो है जल्दी से हम लोग हटा देते हैं, वरना गिर जाएगा। हम लोगों ने ये भी टायर लगाए थे, ये 2 है, आप देख सकते 2 है, और एक कार है वो सिर्फ 4 ही पहिए की है, वो एक साथ जुड़ी है, आपको दिखाता हूँ रुकना। ये है, हाँ ये वाली तो साथ में जुड़ी है, एंड ये दोनों साथ नहीं जुड़ी है, पर ये भी थोड़ी पाए पर जुड़ी होती तो अच्छा रहता। पर सही है, 2 है अलग अलग, ये तो टूटी भी नहीं है। इसको थोड़ा सा मेरे दिमाग में एक चीज आई, वो चीज है ट्रेन बनाए, आज अब बनेगी ट्रेन, पीछे तक वो ले जाएगी अपना। इधर से मैंने डाला, ओके, एंड पूरा लास्ट तक आप जरूर देखना मेरा वीडियो। ये गिर जाएगा तो मेरे को लगता है एक चीज करनी पड़ेगी, तब ये नहीं गिरेगा। इसको ऐसे किया, लो एक इसको साधने के लिए 2 ये लगा देते हैं, क्योंकि बचा रहे। ब्लू नील नहीं लगा पाएंगे, 1 लगा पाएंगे हम लोग। गाइस आगे ये ट्रेन नहीं साथ पा रही, तो उसको भी फोकस करने के लिए हम लोगों के पास है प्लान, तब भी गाइस नहीं फोकस कर पा रही वो। गाइस ट्रेन हो तो ऐसे ही देखना, ओ भाई देखो गाइस उड़ गई। गाइस ये बिल्कुल ट्रैक्टर लग रहा है, देखो गाइस हाँ
चलिए थोड़ा सा बचा देते हैं, इसमें से कितने हैं, क्यों डाले, पूरा डाले। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं एंड और थोड़ा खा लेते हैं। तो क्या बनाते हैं, मंदिर बना, मंदिर, हम मंदिर बनाते हैं। पहले हम लोग लेंगे बड़े बड़े लोग मंदिर बनाने वाले, ओके, क्या बनाने वाले, ओके, और थोड़े बड़े बड़े बम, मंदिर तो गाइस नहीं लगेगा, मंदिर बनाना तो बहुत अच्छा, उस पर डिजाइन बनानी पड़ती है, चाहे तो आपके लिए बना सकते हैं। हम लोग बनाएंगे पर लॉलीपॉप, क्या बनाएंगे, लॉलीपॉप। ओ भाई डर लग रहा है टूट ना जाए, ओ गाइस आइसक्रीम लग रही है लॉलीपॉप की जगह, आते हैं चलो। कैसा लगा बताना जरूर कमेंट में। लाइक जरूर करना जिससे आने वाली नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय हिंद।